हेलो फ्रेंड्स। आज की इस वीडियो में आपको ये बताने जा रहा हूँ कि हम लेनोवो मोबाइल को ख़रीदें या ना ख़रीदें। आज मैं आपको उसकी अनबॉक्सिंग और उसका रिव्यू के मुतालिक बताने जा रहा हूँ, जिसमें हम ये डिसाइड करेंगे कि हमें लेनोवो कंपनी का मोबाइल ख़रीदना चाहिए कि नहीं। तो चलिए शुरू करते हैं। जी, तो ये देखें लेनोवो वाइप शॉट YP1M40 का ये पैकेट है लेनोवो। ये आप देखें, इसके ऊपर ये लेनोवो का प्रिंटेड है। अभी ये हम इसमें देखें तो ये 5 इंचज़ की स्क्रीन है और ये 720 मेगापिक्सल्स है। 32 MB सपोर्टेड माइक्रो कार्ड है। 5 मेगापिक्सल 8 मेगापिक्सल कैमरा है। 4000 मेगाहर्ट्ज़ इसकी बैटरी है और ये 4G सपोर्टेड है। तो इसमें LED है, LED इसमें लगी हुई है। अभी ये हम इसका हमने पैकेट देख लिया। अभी हम इसको ओपन करेंगे। ये इसकी वारंटी कार्ड है। इसके अंदर ये 2 साल की लेनोवो कंपनी 2 साल की गारंटी देती है। तो मैंने इससे पहले भी लेनोवो का सेट यूज़ किए हैं, लेकिन इनकी कंपनी का हार्डवेयर मुझे बहुत अच्छा लगा है कि इनका हार्डवेयर बहुत अच्छा है। मैक्सिमम कंपनियों के हार्डवेयर की वजह से मोबाइल कभी हैंग हो जाता है, कभी क्या प्रॉब्लम। तो उस लिहाज से ये अच्छी कंपनी का मोबाइल है। ये देख सकते हैं आपको इसकी लुक भी काफ़ी अच्छी लग रही है। इसमें ये बैक पे वाइप लिखा हुआ है, नीचे लेनोवो कंपनी का लिखा हुआ है। ये बेसिकली चाइना बेस्ड कंपनी है, लेकिन इनका जो मेयार है वो मोबाइल्स और लैपटॉप में बहुत अच्छा है। ये इसमें ऊपर फ्रंट पे इसमें चार्जिंग की केबल और ये आप बाकी चीज़ें देख सकते हैं। इसमें ये डाटा केबल है, साथ ये एक हेडफोन है वाइट कलर का और चार्जर वगैरह इसके अंदर सारी चीज़ें अवेलेबल हैं। ये इसका चार्जर है USB 3.0 चार्जर। तो अभी हम इसको देखते हैं कि ऑन करके देखते हैं कि ये कैसे स्टार्ट होगा। इसको स्टार्ट करने का तरीका हमने जैसे ही इसको ऑन किया, इसमें आप देख सकते हैं कि सेट ऑन हो चुका है। लेनोवो वाइप इसकी एनिमेशन आ गई। स्टार्ट होते ही फर्स्ट इंप्रेशन में ये एंड्रॉयड इज स्टार्टिंग का ऑप्शन आएगा कि एंड्रॉयड आपका फ़ोन स्टार्ट हो रहा है। तो इसमें वेलकम, सबसे पहले हमें इसमें लैंग्वेज सेलेक्ट करनी होगी कि इसमें बेसिकली हम इंग्लिश लैंग्वेज यूज़र्स हैं तो हम इंग्लिश ही सिलेक्ट करेंगे। इसको हम सिलेक्ट करके इसको नेक्स्ट कर देंगे। इसको मज़ीद आगे हम कुछ टाइम ये लेगा, लेकिन फिर हम इसको नेक्स्ट कर देंगे। जैसे ही हम नेक्स्ट करेंगे ये जस्ट मोमेंट थोड़ा टाइम लेगा, तो ये फिर स्टार्ट हो जाएगा। आज की वीडियो उम्मीद है आपको अच्छी लगी होगी। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो कमेंट ज़रूर कीजिए, लाइक कीजिए और शेयर कीजिए। और IT से मुताल्लिक़ कोई भी सवाल या जवाब हो तो आप मुझे कमेंट कर सकते हैं। तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं एक नई वीडियो में। थैंक यू फॉर एवरीवन।